बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तातुरु सामयिक आश्वस्ति देछि कालबैशाखी तेबे आगामी 4 दिन पर्यंत एभली कालबैशाखी राज्य में लगी रही पानीपाग विभाग एसबू जिला को सतर्क सूचना जारी कर जानिबा संपूर्ण खबर ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांगसाथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआई वीडियो देखछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तबे राज्य रे तातुरु सामयिक आश्वस्ति देछि कालबैशाखी गत 2 रु 3 दिन हेबो राज्य रे विभिन्न स्थान रे होछि झड़ वर्षा बिजली घड़घड़ी सह वर्षा पवन होछि फल रे गरम और गुळीगुळीरु टिके आश्वस्ति मिली दिन में ताती संध्यारे प्रभाव देखाऊँ कालबैशाखी आगामी 4 दिन राज्य में यह पाग लगी रही पानीपाग विभाग एसत सतर्क सूचना जारी कर तेबे यह सूचना देछि पानीपाग विभाग यह 4 दिन भितर राज्यर किछि स्थान में दिन में सर्वोच्च तापमात्रा 42 डिग्री सेल्सियस छुई पारे सेहीपरि बिजुली घड़घड़ी सह किछि स्थान में वर्षा संभावना भी रही तेबे आज झड़ वर्षा नहीं 19 जिला को येलो अलर्ट जारी करिछि पानीपाग विभाग बिजुली और घड़घड़ी भी मारिब सेथिमध्यरु 14टी जिले में किछि स्थान में 40 रु 50 किलोमीटर बेगरे बहिपारे पवन तेबे आसंता काली 14 जिला को बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कर तेबे सतर्क सूचना जारी कर जिलागुड़िक होछि बालेश्वर नयगढ़ गंजाम रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर मयूरभंज ढेंकानाल कटक भुवनेश्वर पुरी खोर्धा केन्दुझर अनुगुल आदि जिले में वर्षा किंबा घड़घड़ी सहित प्रबल बेगरे पवन बही पारे घंटाप्रति 50 रु 60 किलोमीटर बेगरे पवन तथा कालबैशाखीर संभावना रही तेबे यह समय भयंकर वज्रपात भी होई पारे सेपरि गत 24 घंटा मध्य उपकूल और उत्तर ओडिशार विभिन्न अंचल में घड़घड़ी वज्रपात बिजुली सह प्रबल वर्षा सह झड़ तोफान होई पारे सेपरि गंजाम जिले में कुआपथर वर्षा रेकर्ड कर